तो हेलो गाइस, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो रशिया के राष्ट्रपति है व्लादिमीर पुतिन, तो वो राइट इंडिया की विजिट पर आए हुए हैं। तो उससे रिलेटेड हम डिस्कस करने वाले हैं कि भाई राइट वो क्यों आए हुए और कौन कौन से मुद्दों पर बातचीत होगी, राइट। तो वो हम डिस्कस करेंगे। तो डिस्क्लेमर है गाइस, आप लोग देख पा रहे होंगे डिस्क्लेमर। सो ओवरऑल हम देखने जाए गाइस, तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन लैंडेड इन न्यू दिल्ली ऑन द थर्सडे इवनिंग फॉर द विजिट टू इंडिया, राइट, सिंस द यूक्रेन वॉर बिगिन। तो यूक्रेन होने के बाद ये पहली विजिट होगी, राइट, व्लादिमीर पुतिन की इंडिया को। तो वो अटेंड करने आ रहे हैं राइट 23 राइट इंडिया रशिया एनुअल समिट को। तो किस किस मुद्दों पर बात होगी? तो देखो, डिफेंस के मुद्दों पर बात होगी, राइट, कोऑपरेशन होगा और ट्रेड के, राइट, जो ट्रेड एक्सपेंशन के मुद्दों पर बात होगी, राइट। ये आगे हम देख पा रहे होंगे कि जस्ट डे बिफोर द पुतिन अराइवल द रशियन स्टेट डोम्स ratified the reciprocal exchange of the logistic support agreement on December 3rd, the signaling deeper military cooperation between the two nations. The pact, right, signed in Moscow in February, allow the Indian and the Russian military forces to use each other facility for the refueling, maintenance, logistics during the joint exercise and humanitarian operations, right। So देख पा रहे होंगे कि भाई जो पैक्ट साइन हुआ है इंडिया और रशिया के बीच में, तो वो एक दूसरे की जो, राइट, जो फोर्सेस है, तो वो रिफ्यूलिंग, मेंटेनेंस और राइट लॉजिस्टिक, राइट, वो यूज़ कर पाएंगे। फिर आगे हम देखें तो देख पा रहे होंगे द क्रेमलिन स्पोक्सपर्सन दिमित्री, राइट, पेस्कोव कंफर्म्ड दैट द डिस्कशन विल इंक्लूडिंग द S-400 एयर डिफेंस सिस्टम एंड द रशियन Su-57 फिफ्थ जनरेशन स्टेल्थ फाइटर जेट। That S-57 is best in the world. S-57 will be the agenda, the POSCO told the reporter. India currently operate the three S-400 unit, with the two more expected to arrive by the 2026 under the 28 bill worth $5.4 billion। तो देख पा रहे होंगे कि S-57 पर भी बातचीत होगी, राइट, प्रोडक्शन के रिलेटेड और टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के रिलेटेड भी बातचीत होगी। और जो S-400 है तो उसकी एडिशनल यूनिट, राइट, जो एडिशनल यूनिट है उसकी परचेजिंग के रिलेटेड भी बात होगी, राइट, यानी कि बाइक, राइट, बात होगी। और परचेज करेंगे कि नहीं करेंगे उसकी बात अलग है, वो हमें नहीं पता, खाली बात होगी, ऐसा कह रहे। तो देख पा अकॉर्डिंग टू द मिनिस्ट्री ऑफ द एक्सटर्नल अफेयर्स, द पुतिन विजिट विल बी प्रोवाइड द अपॉर्चुनिटी टू स्ट्रेंथन द स्पेशल एंड द प्रिविलेज्ड स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप एंड एक्सचेंज द व्यू ऑन द रीजनल एंड द ग्लोबल issue. On the Friday, the Putin will be received. The ceremony will welcome at the Rashtrapati Bhavan, visit the Rajghat to pay the homage to the Mahatma Gandhi and the address the India-Russia Business Forum before the attending the state banquet hosted by the President Draupadi Murmu। ये सब था, राइट। ओवरऑल ये सब हमने डिस्कस किया।